નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ પાંચની જે નવી સ્વ પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ પોથીના બધા જ વિશે બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે શરૂઆત કરીએ ધોરણ પાંચના હિન્દી વિશેની નવી સ્વ પોથીના ભાગ નંબર બેના

पहचाना क्यों नहीं उसी माँ का तो बेटा है जिन जिसने वनवास दिलाया लक्ष्मण नंबर बे आप सब अयोध्या चलिए इन नगरवासियों की भी यही इच्छा है भरत नंबर त्रन भाई भरत मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हो राम नंबर चार इसमें बेचारे भरत का क्या दोष सीता नंबर पाँच मुझे आप अपने पाँव के खड़ाऊ दे, दे। ભારત નંબર છ ખડાઉ ખડાઉ ક્યાં કા ક્યાં કરો રામ નંબર સાત સિંહાસન પર રખ કર આપણે લોટને તક સેવક તરફ રાજકાર કરો કરોગા ભારત પ્રશ્ન નંબર બે નિમ્નલિખિત વિધાન પઢીએ અહીં જે વિધાન આપેલા છે જેને તમારે વાંચવાના છે દે ગયે વિધાનો કે ઇકાઈ કે વિકાસ કમ્ર के अनुसार उचित क्रम में लिखिए जो ये कौन लोग है जरा ध्यान से देखो बे लीजिए सब लोग इधर ही आ रहे हैं त्रण आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं चार प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है पाँच आप उसे राजा माने यह मेरा आदेश है प्रश्न नंबर तीन निम्नलिखित संयुक्ताक्षर युक्त शब्दों को पढ़िए और लिखिए नंबर एक मिट्टी नंबर बी चिट्ठी नंबर तन चिन्ह नंबर चार ख्याति नंबर पाँच अच्छा छ उद्देश्य सात मक्खन नंबर आठ मच्छर नंबर नौ द्वार नंबर दस सिद्धार्थ प्रश्न चार अ निम्नलिखित परिच्छेद में से किन्हीं दस संज्ञाओं को ढूंढ कर लिखिए तो अं जो परिच्छेद आपेलो दस संज्ञाओं शोधी लखवा अरविंद तनिष नर्मदा पानी मगर मछलिया नाव लड़कियों आशा अरुणा प्रश्न चार ब आपके आसपास कौन कौन सी चीजें हैं जो संग्नाए हैं? उसके दस नाम लिखे श्याम फलक किताब शिक्षक चाक कॉपी कमर कलम रमेश गंगा पानी मयंक

जमीन पर रहने वाले किन्हीं चार पशुओं के नाम गाय भैंस ऊंट हाथी नंबर तीन पेड़ पर रहने वाले किन्हीं चार पक्षियों के नाम तोता चिड़िया मैना कोयल नंबर चार किन्हीं चार नदियों के नाम बनास साबरमती नर्मदा तापी नंबर पाँच किन्हीं चार पर्वतों के नाम गिरनार पावागढ़ हिमालय शेत्रुंजय प्रश्न नंबर छः निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को क्या शंका हुई भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को शंका हुई कि शायद वे लोग लड़ने आ रहे हैं नंबर बे राम को देखकर भरत ने क्या किया राम को देखकर भरत राम के चरणों में गिर पड़े और उनसे क्षमा मांगे नंबर राम अपना वनवास क्यों पूरा करना चाहते थे राम अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए अपना वनवास पूरा करना चाहते हैं नंबर चार राम ने नगरजनों से क्या कहा राम ने नगरजनों से कहा कि जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भरत को आप अपना राजा माने यह मेरा आदेश है नंबर पाँच भरत ने राम से क्या मांगा भरत ने राम से उनके खड़ाऊ मांगे नंबर छः भरत ने क्या निश्चय किया भरत ने निश्चय किया कि राम के खड़ाऊ सिंहासन पर रखकर राम के लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करेंगे नंबर सात आप भरत की जगह होते तो क्या करते भरत की जगह मैं होता तो राम को लेकर ही अयोध्या लौटता नंबर बी किसी भी प्रकार से राम को अयोध्या लौटने के लिए सहमत करता नंबर त्र अथवा मैं भी राम के साथ वन में रहकर उनकी सेवा करता प्रश्न नंबर सात अपनी खरीदी हुई चीज का कोई रेपर यहाँ पर चिपकाइए और दिए गए प्रश्नों के उत्तर रेपर के संदर्भ में लिखिए तो जो बताएल जो यही एक, इस रेपर में कौन सी वस्तु थी इस रेपर में बालाजी वेफर थी नंबर बे इस रेपर पर क्या कीमत छुप छपी हुई है इस रेपर में दस रुपये कीमत छपी हुई है नंबर इसका पैकिंग कब हुआ है इसका पैकिंग दिनांक तेरह नौ दो हजार तेईस को हुआ है नंबर चार इसका उपयोग कब तक कर सकते हैं उसका इसका उपयोग पैकिंग के बाद तीन महीनों तक कर लेना चाहिए नंबर पाँच रेपर में और कौन कौन सी उपयोगी बातें छपी हुई हैं इसके अलावा रेपर में सौ टका वेजिटेरियन और बारकोड वजन जैसी उपयोगी बातें छपी है प्रश्न नंबर आठ नीचे दिए गए वाक्यों में से मैं या में लगा कर वाक्य पूरा कीजिए नंबर एक रोटी को देखकर बिल्ली में बिल्ली के मुंह में खाल गया पानी आ गया मैं नंबर दो खाल गया तुझे रोटी न लेने जाने दूंगी मैं नंबर त्राम खाली जगह कहती हूँ कि यह रोटी मेरी है मैं नंबर चार दोनों बिल्लियों खाली जगह झगड़ा झगड़ा हो गया मैं नंबर पाँच रोटी लेने पहले खाली जगह झपटी थी मैं તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સો અધ્યન સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે